वुश का यूज करो जूम इन जूम आउट के लिए। कोई भी एलिमेंट या पॉपअप हो तो क्लिक या पॉपअप का यूज करो। कुछ ट्रांसफॉर्मेशन दिखाना है तो फेरी डस्ट का यूज करो। टाइपिंग दिखाना है तो कीबोर्ड का यूज करो। अगर फोटो पॉपअप्स दिखाने हैं तो फ्लैश का यूज करो। और सबसे क्रेजी राइजर, अगर कुछ सस्पेंस क्रिएट करना हो जैसे मैंने अभी किया था। और लास्ट ग्लिच, इफेक्ट्स या कुछ भी एनर्जी बूस्ट करने के लिए। कमेंट साउंड्स एंड आई विल सेंड इट टू योर डीएम।